हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो गाइस मैं बिल्कुल रेडी हो चुका हूँ। खाना खा रही है, बस हम चाय ला रहे हैं। चाय पी के बस अपना जा रहा हूँ ट्यूशन। ट्यूशन का टाइम होगा भाई आज तो भाई दोनों एक साथ है ट्यूशन। 1 से 2 की भी और 3 से 4 की। आधा घंटा पड़ा बस चाय पी के जूते वगैरह पहन के। इतने जूते ना मेरे को मिल नहीं रहे यार, 2 दिन हो गया ढूंढते नहीं, ऊपर ना रख रखे मैंने डाल दिए 2 दिन से। ऊपर जाता हूँ फिर आज दोस्त साथ ही जाऊँगा। उसको बोल दूंगा वहाँ से एक ट्यूशन दूसरा जाऊंगा, वहाँ से मम्मी को छोड़ देगा। हाँ जी दे तो आया। हाँ कोई नहीं, कोई नहीं, 4 बजे मिलेगी भाई। चला देगा ट्यूशन? हाँ ये तो चला दूंगा 1 बजे। अगली मना को बोल दूंगा, मना को कहिए कि आज मेरी बाइक। हाँ वापसी आ जाऊंगा उसके बाद। और मेरे को दोस्त से तो और क्या यार। बाइक ना एक्चुअली मैंने सर्विस के लिए दे दिया। बहुत यार खड़ खड़ की आवाज़ें भी आ रही थी थोड़ी बहुत। वो एक पीछे इंडिकेटर भी खुल रखे थे, लूज हो रखे थे। पीछे से चैन भी थोड़ी लूज हो रखी थी बहुत ज़्यादा। ब्रेक के सारी ख़राब हुई पड़ी थी, पैर वाली आवाज़ें आ रही थी। तो मैंने कहा जाके ना और बाइक को सर्विस पे दे आओ अपना। तो बाइक दे आओ, सर्विस वगैरह 4 बजे मिलेगी। तो 4 बजे दे दिया भाई, और क्या वक्त तक मैं ट्यूशन से ही फ्री हो दूँगा। तो बस अपना सही है, क्योंकि ये ट्यूशन मिल गया वो दूसरे अकेडमी में वो ज़्यादा टाइम लग जाता है। कम से कम 1.5 पौने 2 घंटे लग जाते हैं मेरे को। तो अपना ठीक है अपना बस यार मोटा वो तो खैर जल्दी हो जाएगी 1 से 2 वाली। बाकी बस आराम से आऊँगा। फिर जब आपसे आऊँगा बाइक उठा कर जाऊँगा और क्या होगा। आज दोस्त तो लगूँगा। तो भाई मेरा हो चुका ट्यूशन का टाइम, मैं जा रहा हूँ। दोस्त भी आ गए बाहर। भाई जब मैं अकेडमी से आया ना, बड़ी गर्मी लगी थी यार। बाहर गर्मी बहुत थी, तो मैं तो आते ही अपना सो गया था यार। अब जब उठूँ भाई बाइक भी ले आया, आप खुद ही ले आके जाके बाहर खड़ी है। अभी आपको जाके दिखाऊंगा, अपनी सर्विस तो होती है भाई। अब चाय पी के फिर जाते हो बाहर। बढ़िया नहीं था यार। गाइस बाइक ना मैं आपको रात को दिखाऊंगा, जो जो मैंने ठीक करा है। मतलब मैं रात को जब अंदर लाऊंगा, अभी तो कोई मैं काम से जा रहा हूँ अपना, मैं कुछ काम है तो बाहर ही जा रहा हूँ। जब दूसरी तरीके से करता हूँ सेट। एक बात है यार, वॉशिंग करा के बाइक चमक जाती है पूरी। बाकी यार पीछे के एक ये इंडिकेटर टूटा पड़ा था और एक आगे का टूटा पड़ा था। बाकी नंबर देखो पीछे कितनी बढ़िया लग रही है, पर है तो नॉर्मली, पर फिर भी अच्छे लगते हैं। बाकी सब कुछ ठीक हो गया। हैंडल इसने ऊपर कर दिया यार थोड़ा बहुत, और ब्रेक बड़ी स्लो लूज कर दिया। कल जाकर टाइट करा देंगे। बाकी सर्विस इन्होंने अच्छी करी थी। वो जान डाल देता बंदा भाई जिससे मैं करवाता हूँ। बाकी भाई कल जाऊँगा अगर वापस थोड़ी सी ब्रेक टाइट कराऊँगा, वापस हैंडल नीचे कराती हूँ। अब बल्कि स्वाद आ रहा है, पहले ना मज़ा नहीं आ रहा था यार। खड़ खड़ के आवाज़ इतनी आती, पहले मैं बहुत हिलता था। ये हिलता अभी भी, पर ये कम हिलता, इतनी आवाज़ें आती थी पहले। बाकी और उनके तार उतर जाती थी, वो भी सही कर दी। ठीक कर दिया बस यार। अब कम से कम 3-4 महीने का सर्विस मिलेगी नहीं भाई को। गाइस आज की इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और हाँ बात मैं बताना भूल गया कि 3 तारीख से चलिए शुरू होती थी, यानी कल से। कल कुछ बंदे में तो कल से भी हो रहे हैं, पर हमारे शायद 3 से होएगा। बाकी कल जाके वो कंफर्म कि कल से होते हैं या कल से होते हैं। तो बाय बाय, जय श्री राम।